लेटेस्ट अपडेट है। उत्तर प्रदेश सहायक समीक्षा अधिकारी टाइपिंग तिथि आ चुकी है। 18 जनवरी 2020 से आपका टाइपिंग टेस्ट है और लास्ट डेट 18 जनवरी 2020 ही है। आपका रोल नंबर इसमें होगा। अगर आप टाइपिंग टेस्ट के लिए योग्य हैं तो दोस्तों सुबह 9 बजे से 10:30 बजे तक है। 000862 से 143990 रोल नंबर वाले कैंडिडेट्स का। उसी प्रकार से 11:30 से 1 बजे तक के लिए 144268 से लेके 270847 रोल नंबर वाले कैंडिडेट्स का है। और थर्ड नंबर पे अगर हम आए तो 270 886 से लेके 394 957 वाले कैंडिडेट 2 से 3:30 बजे तक देंगे अपना टाइपिंग टेस्ट। तो दोस्तों 1.5 घंटे का ये पेपर है। तो दोस्तों 1.5 घंटे आपको टाइपिंग करना है या अंदर जाके ही पता चलेगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें, एक एडवर्टाइजमेंट भी आया है, आपको दिखा देते हैं। ये एडवर्टाइजमेंट है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का और इसमें आप देख रहे हैं यूनानी चिकित्सा अधिकारी प्रवेश पत्र भी जारी हो चुका है। तो दोस्तों पहली बार टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर पे होगा, टाइपराइटर पे इस बार नहीं होगा। तो दोस्तों और किस प्रकार से आपको देना है टाइपिंग टेस्ट ये भी बताया गया है। ये देखिए, पहली बार कंप्यूटर पे होगी परीक्षा। प्रति मिनट 25 शब्द टाइप करने होंगे आपको। तो दोस्तों जो आने वाले समय में समीक्षा अधिकारी भर्ती से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये 817 अभ्यर्थी जो हैं अहल पाए गए हैं इसमें और टोटल 809 पद हैं। शायद सभी लोग का सिलेक्शन हो जाए, भगवान से यही कहते हैं। तो दोस्तों और कोई जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप हमें बता सकते हैं। कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड हम जल्द ही आपको नई अपडेट में बताएंगे। तो दोस्तों आइए चलते हैं, पूरी नोटिफिकेशन देख लेते हैं रोल नंबर सहित। ये देखिए upsc.up.nic.in पे है और ये रोल नंबर है। रिव्यू ऑफिसर, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर, जनरल स्पेशल रिक्रूटमेंट एग्जाम, हिंदी टाइपिंग टेस्ट, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट में आपको क्या ले आना होगा, एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ आपको ले आनी होगी। अगर आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट हैं आप सभी लेके जाइएगा विथ फोटोस्टेट एंड फोटोग्राफ भी, क्योंकि शायद फोटोग्राफ भी मांग लें। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग। और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको जाना होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, जेंडर डालना होगा, इंटर वेरिफिकेशन प्लस डाउनलोड हो जाएगा आपका तुरंत एडमिट कार्ड और यहाँ पे नोटिफिकेशन दिया गया है। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग।